ये जो गाड़ी है निसान अल्टीमा 2015 मॉडल है। गाड़ी में मसला यही है कि गाड़ी जो है इसका ये जो रिमोट है, तो इसमें कस्टमर का कहना है कि नया सील भी डाला, बैटरी भी डाला और गाड़ी फिर भी जो है स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो हम आपको दिखाएंगे। ये भी गाड़ी स्टार्ट है, हमने गाड़ी को ऑफ़ किया और ये रिमोट है इसका। तो हम इसको, तो ये देख सकते हो, हम इसको प्रेस करेंगे, ये देखें कुछ स्विच ऑन नहीं होता है। जैसे ये रिमोट बटन के साथ टच करेंगे तो ये देखिए लाइट आ गया। तो इसमें यही मसला है, कस्टमर ने रिमोट का जो बैटरी है सील है वो भी चेंज किया है और फिर भी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो हम इसको चेक करेंगे, देखते हैं कि इसमें कहाँ इशू है। तो ये देखिए ये इसका कंसोल है और कंसोल के बैक साइड में इसका ये जो ढक्कन है, इसका ये जो पीछे वाला साइड है इसमें ये एंटीना लगा हुआ है और इसका यही ग्रिप है, ये सीधा BCM से आता है। इसमें 2 वायर होता है। तो मसला यही है कि किसी ने काम किया है गाड़ी में और इसका ये जो एंटीना है ये नहीं लगाया है, इसका ग्रिप जोड़ा हुआ था। तो हम इसको लगाएंगे और देखते हैं कि स्टार्ट होता है कि नहीं है, गाड़ी का जो मसला है वो क्लियर होता है कि नहीं है। तो ये देख सकते हो हमने लगा दिया। इसका ये जो ग्रिप है एंटीना का, ये इसका ग्रिप है, ये जो रिमोट का है। तो इसको अभी हम चेक करेंगे कि गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं है। तो गाड़ी को अभी हम बंद करेंगे और देखते हैं कि गाड़ी जो है ऑन होता है कि नहीं। ये इसका रिमोट है, तो इसको गाड़ी को ऑफ़ करते हैं और रिमोट चाहिए इधर रखते हैं, चेक करते हैं कि गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं। तो ये देखिए स्विच भी ऑन हो गया और गाड़ी भी स्टार्ट हो गई। तो ये देख सकते हो गाड़ी का जो मसला था वो हल हो गया। तो बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के साथ शेयर किया।